हमने अब तक जितनी भी तारीख पढ़ी है या पढ़ाई गई है वो सारी की सारी माजी है यानि हिस्ट्री जो कि पास्ट में थी और वो पास्ट हिस्ट्री हमेशा वहीं घूमती रही है मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि ये हिस्ट्री ही एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिसको एक महदूद पैराए में ला के दुनिया के सामने रखा गया है और इस पे काम हुआ है पिछले तकरीबन डेढ़ सौ सदी के अंदर अंदर मगर मैं आज आपको एक ऐसा इस हिस्ट्री का एंगल बताऊंगा जिस पर हमेशा इंसानों को मैं मुसलमानों को नहीं कह रहा मैं इंसानों की बात कर रहा हूँ इंसानों को ब्लाइंड रखा गया है और इस ब्लाइंड स्पॉट के साथ हमेशा छेड़छाड़ की गई है और इसी ब्लाइंड स्पॉट के साथ हमेशा खेल कर छेड़छाड़ कर, कर माजी की बहुत सारी नस्लों को तबाह कर दिया गया है और आज की मौजूदा नस्ल से भी ये ब्लाइंड स्पॉट बहुत खामोशी के साथ गायब किया जा रहा है और आने वाली तमाम नस्लों को जिसमें मुसलमान बच्चे भी शामिल हैं मुसलमान उस वक्त के शूर लोग भी शामिल हैं उन्हें गुमराह कर दिया जाएगा इस आने वाले वक्तों में एक बहुत आसान सी मिसाल देता हूं जिसको पाकिस्तान में शायद लोग फॉलो नहीं करते मगर हर ड्राइवर जो कि पाकिस्तान से बाहर ड्राइविंग करता है और ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करता है उसको ब्लाइंड स्पॉट की बात की जाती है एक ब्लाइंड स्पॉट राइट पर होता है एक ब्लाइंड स्पॉट लेफ्ट पर होता है मैं फिलहाल एक ब्लाइंड स्पॉट पर बात करूंगा जो कि अंग्रेजी में फोर टोल्ड हिस्ट्री कहलाता है और अरबी में उसको कहते हैं आधा से मुस्तबलिया यकीनिया कुरान पाक और रसोल्ला वसलम की सही आहदीस इस फोरटोल्ड हिस्ट्री के बारे में अब एकदम वाज हैं आज हमें इस ना ख़त्म होने वाली आसूदगी और राहत की जिंदगी के पहले दिन और पहले लम्हे को इसी फोरटोल्ड हिस्ट्री को अपने अपने एमेजिनेशन से तस्वुर करेंगे क्योंकि ये होगा अल्लामक वरहमत ला वकू वर मेरा नाम सलमान दुरानी है आइए शुरू करते हैं पुलिस रात के उस सिरे पर डर खौफ खतरा और दहशत का राज है जबकि ये कोना जो कि पुलिस से रात का दूसरा कोना है इस तरफ कामयाबी की वो दहलीज़ है जो हमेशा हमेशा की कामयाबी है और इस दहलीज़ के ऊपर एक जंग में गफीर पुलिस से रात को कामयाबी के साथ तय करके वहां पहुंच चुका है आप अपने इमेजिनेशन यानी चश्मे तस्वर को वाजे कीजिए कि मैं आप और हम सब बहुत खुशी खुशी उस कामयाबी वाली दहलीज पर खड़े हो चुके हैं और हमने अपना पुलिस का सफ़र तय कर लिया है इस खूबसूरत तरीन लम्हा से पहले इस वक्त गुज्त कई हज़ार साल पहले जब हमारी दुनिया में मौत हो चुकी थी और उस मौत के बाद हम कबर में पहुंचा दिए गए थे और उस कबर के अंदर हमें अब दोबारा ज़िंदगी दी गई थी कबर में हमें दूसरी ज़िंदगी अता की जाने के बाद हमें कबर से उठाया गया और फरिश्तों के ज़रिए मैदान हशर की तरफ़ हाँका गया मैदान हशर के कठन रास्ते को पूरा करने के बाद मीज़ान वाला मरहला आया और उस मीज़ान वाले मरहले यानी तराजू के मरहले जो कि शदीद घबराहट वाला मरहला था उसके तय होने के बाद दुनिया की जिंदगी में दी जाने वाली उन नेमतों की पूछ गछ के सख्त तरीन सवाल भी अब गुजर चुके हैं और उसके बाद का मरला था पुल सिरात का जो कि अब ये तय हो होके हम इस कामयाबी की दहली पर आ चुके हैं ये पुलिस सिरात का वो खतरनाक तरीन रास्ता था जिसके बारे में हमने अपनी जिंदगी में हमेशा पढ़ा था मगर आज अपनी आँखों से भी देख लिया है ये सिरात का वाक़ सिरात का रास्ता जो कि वहाँ से शुरू हो यहाँ तक पहुँचा इसके बीच में हमने वो वो खौफनाक मंजर देखे और वो कामयाबी की दहलीज तक पहुँचते पहुँचते वो मंज़र हमारे आखिरी खौफनाक दहशतनाक करबनाक दर्दनाक मनाजिर थे जो कि अब हम इस दहलीज पे पहुंचने के बाद कभी नहीं देखेंगे और ये हिस्ट्री है जो हम सब के साथ होनी है होगा क्योंकि कुरान और हदीस मुबारक स्टोरी के बारे में अब मानना ना मानना हम इस बारे में सिर्फ अच्छाई बयान कर सकते हैं समझना ना समझना कि अपनी औलाद को अपने छोटों को समझाने का काम पचास हजार साल का वक्त गुजर चुका है शायद इससे भी ज्यादा और ये थका देने वाला सफर तवील तरीन सफर इस दहलीज पर आके खत्म हो गया क्योंकि इस दहलीज के बाद ना थकन है ना उदासी है ना परेशानी है बस रहते ही रहते हैं इस दहलीज पे खड़े होने वाले ये तमाम लोग इनकी क़ियादत कर रहे हैं रसूल वालैहि वसल्लम मेरे और आपके प्यारे पैगंबर, प्यारे रसूल प्यारे, प्यारे आका प्यारे दोस्त प्यारे मालिक इस अज़ीम क़ियादत के नीचे हम सब लोग हैं अब अल्लाह इज़्ज़त का वो वादा तकमील पर पहुंच रहा है जिसका उन्होंने हमसे अपनी ज़िंदगी में वादा किया था कुरने पाक में मौजूद है रसोल्ला के ज़रिए दीगर तमाम रसूलों के ज़रिए उन्होंने पैगाम पहुँचाया था और आज वो वादा वफा होने जा रहा है रसूल अल्लाह सल वसल्लम के क्यादत में खड़े ये तमाम लोग तमाम रसूल तमाम अम्बिया तमाम शहदा तमाम उस तमाम साहबा कराम तमाम लोग ये वो लोग थे जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अजीम पैगाम को आंखें बंद करके उस पर यकीन रखा अपना गुमान अल्लाह पर मजबूत रखा उससे बचते रहे जिसका अल्लाह ने मना फरमाया आज वो इस दहलीज पर मौजूद हैं और जिन्होंने आंखें बंद करके अल्लाह की बातों पर यकीन नहीं किया अपनी मनमानी की अपनी मन मोजियाँ चलाई वो पुलिस सिरात से नीचे जा चुके हैं पुल सिरात उनका आखिरी वो रास्ता था जिसके बाद उनसे हमारा लंबे अरसे तक कोई वास्ता नहीं है कुछ से हमारा वास्ता आने वाले वक्तों में पड़ेगा और कुछ से हमारा वास्ता कभी नहीं पड़ेगा वो तमाम खुशखबरियाँ हमें इस वक्त मालूम हैं जो हमें दुनिया में बताई गई थी और इस रात के अख्ताम पर जहाँ हम इस वक्त खड़े हैं जिसके पीछे दहशत थी मगर यहाँ कामयाबी की वो मंजिल है वो पहला क़दम है जिसके सामने जन्नत के दरवाज़े हैं और ये जन्नत के आठ दरवाजे इस वक्त रेडी टू ओपन है हमें कामयाबी की जितनी भी खुशखबरियाँ मालूम है वो नहायत अधूरी हैं जबकि हमें बहुत कुछ मालूम है कि अब हमारे साथ बहुत अच्छा होने वाला है मगर वो अधूरी खुशखबरियाँ हैं क्योंकि अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इनामात की बारिश होने वाली है और ये हम सोच सोच के खुश हो रहे हैं बिल्कुल पक्के यकीन के साथ क्योंकि वो तमाम इनामात जिनके बारे में ना किसी आँखों ने देखा ना किसी कानों ने सुना ना कभी महसूस हुआ ना ही कभी दिल पर गुमान गुजरा हमें नहीं मालूम कि वो इनामात वो इक्राम क्या हैं मगर वो अब इन सामने आठ दरवाज़ों के पीछे हैं जिसकी हम पे बारिश हो नहीं वाली है इस कामयाबी की दहलीस और इन जन्नत के आठ दरवाज़ों के बीच में जितने भी कामयाब लोग खड़े हैं जो उस दुनिया से आए हैं इन सब को लीड करने वाले हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम रसूल पाक सल्लल्लाहु सल्ला वसलम आगे बढ़ेंगे और जन्नत के दरवाज़ा खुलवाना शुरू करेंगे फरिश्ता दरवाज़ा खोलेगा और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि उन दरवाज़ों को खोलना शुरू करेंगे वो फरिश्ता बोलेगा आपसे पहले ये दरवाज़े किसी ने भी नहीं खोले और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि रसोल का इस पे फ़रमान आलिशान मौजूद है कि जन्नत के दरवाज़े मैं खोलूँगा और ऐसा ही होगा सर ये फोटोल्ड हिस्ट्री है जिसके बारे में कभी चश्मे तस्वुर से भी नहीं सोचा जा सकता ना सोचा जाता है क्योंकि हिस्ट्री को फेंक दिया गया है लोग इसको हिस्ट्री नहीं मानते हैं इस हिस्ट्री को मैं आगे पूरी एक वीडियो बनाऊंगा कि तारीख़ इंसानी तारीख़ हिस्ट्री क्या है जन्नत के ये तमाम फरिश्ते इस तमाम कामयाब लोगों के सामने इन सक्सेसफुल लोगों के सामने इस बात का इकरार करेंगे और कहेंगे तुम पर सलाम हो तुम पाकिजा रहे अब तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ हम सब अपने अपने दरवाज़ों से जन्नत के अंदर दाखिल होना शुरू होंगे और उसके बाद जब सब जन्नत में दाखिल हो जाएंगे आखिरी बंदा भी जन्नत के अंदर आ जाएगा तो उसके बाद अल्लाह इज़्ज़त का सलाम पहुंचेगा तुम्हें मेरा सलाम हो अब तुम हमेशा खुश रहोगे ना तुम कभी बीमार होगे और ना ही कभी उदास क्या खुशी होगी उस वक्त एक नया जिस्म, चमकते दमकते चेहरे खूबसूरत मौसम खूबसूरत हालात एक खूबसूरत लीडर जिसके पीछे पीछे हम सब चलते चलते जा रहे हैं एक खूबसूरत आवाज का सलाम फरिश्तों का वेलकम आप चश्मे तस्वुर से जरा सोचिए तो सोचिए यह है फॉर हिस्ट्री तारीख का एक अहम जुज जिसको तमाम के तमाम जन्नतियों के सरदार मोहम्मद उनके पीछे जन्नती औरतों की सरदार बीबी फातम और उनके पीछे दो हसीन तरीन खूबसूरत नौजवान जन्नत के नौजवानों के सरदार हसन और हुसैन और कामयाबी के लम्हत का जन्नत का ये पहला कदम एक लाजवाल लम्हे का आगाज़ वो लम्हा जो वक्त और ज़मान मकान की कैद से मुकम्मल आज़ाद है आज पहला दिन है जिसका आगाज़ हो रहा है हमेशा हमेशा रहने वाला ये पहला दिन जिसमें लम्हात वक्त सब कुछ थम चुका है थमा हुआ वक्त और हमेशा के लिए थमा हुआ लम्हा अतान गैर महसूस में लिपटा हुआ लम्हा यानि ऐसा अतिया जो कभी ख़त्म नहीं होगा वो अब है ये पहला दिन दूसरे दिन के साथ हमेशा जुड़ा हुआ होगा हमेशा के लिए खुशी का ये जारी अतिया जहाँ दिन रात में और रात दिन में कभी नहीं बदलेगा बल्कि यहाँ पर अल्लाह के नूर की जो रोशनी बिखरी होगी उसको इस दुनिया में इस ज़िंदगी में तसवुर भी नहीं किया जा सकता उसकी रोशनी हर सू फैली होगी ये इंसानी जिसम अब वक्त के बोझ और प्रेशर से मुकम्मल आज़ाद हो चुका है अब कोई वक्त नहीं कोई प्रेशर नहीं ये हमेशा की ज़िंदगी का वो मसरूर तरीन लमह होगा जहाँ वो तमाम चीज़ें अब हलाल हो चुकी हैं जो कि दुनिया में हराम थी सोना शराब बहुत कुछ जो हम तस्वुर भी अभी नहीं कर सकते इस जिंदगी के अंदर रहते हुए बहुत कुछ अंदर जाते ही एक और ऐलान होगा तुम हमेशा के लिए तंदुरुस्त हो गए हो अब कभी बीमार नहीं पड़ोगे हमेशा जिंदा रहोगे कभी मौत का शिकार नहीं बनोगे जवान रहोगे बूढ़े नहीं होगे हमेशा खुश रहोगे कभी गमगीन नहीं होगे यकीनन ये सब कुछ तुम्हारे लिए ही है फिर अल्लाह का एक और फरमान सुनाया जाएगा यही तुम्हारी जन्नत है जिसके तुम वारिस बना दिए गए हो वारिस बना दिए गए हो विरासत में मिल चुकी है अल्लाह की तरफ से विरासत में मिल चुकी है और ये सब कुछ तुम्हारे उन अमाल का रिजल्ट है जो कुछ तुम दुनिया में करते रहे हो ये वो वेलकम स्पीच है जो कि इस जन्नत के नए वारसन नए मालिकान के लिए फरिश्तों के ज़रिए की जाएगी अब हमेशा हमेशा की राहतें सुकून इस वेलकम स्पीच के पीछे हमें दबोचने के लिए खड़ी हुई हैं और हम ख़ुशी ख़ुशी तैयार हैं कि वो आएँ और हमें वो दबोचें और ये टर्म है खालदीना फीहा अबदा कुरान पाक की टर्म जो को अल्लाह इज़्ज़त के अल्फ़ाज़ हैं खालदीना फीहा अबदा हमेशा हमेशा के लिए हमेशा हमेशा और इस खालदी फ़ीहा में ना कहीं बोरियत का एहसास है ना ही कहीं तकन इस हमेशा हमेशा की ज़िंदगी में वेलकम स्पीच के बाद का ये लम्हा और ये दिन खालदी फ़ीहा के अंदर क़ैद कर दिया गया है ये कैद हो चुके हैं हमेशा हमेशा के लिए हमेशा के लिए जारी दिन का आगाज़ हो चुका है वो लाजवाल वक्त जिसका अब जवाल नहीं होगा मुबारक हो यह है वो फोटोल्ड स्टोरी का आज पहला पार्ट कल में इसका एक दूसरा पार्ट आएगा और ये वाजे करने के लिए है कि हिस्ट्री के कुछ असूल हैं जिसको मैं अपनी हिस्ट्री वाली वीडियो में डिटेल से बताऊंगा क्योंकि हमारे लोग और गुज्त कई सदियों पीछे के लोग उस हिस्ट्री को ही जानते हैं जो कि माजी के हैं और इसकी तशरी भी ऐसे ही की गई है जबकि हिस्ट्री ऐसी नहीं है इसके बाद फ्यूचर हिस्ट्री या फॉर हिस्ट्री जो मैं बताऊंगा उसका सेकंड पार्ट उसके अंदर ही मैं इसको क्लोज़ करूंगा तारीख़ होने वाली हो हो चुकी हो वो तारीख़ी होती है सिर्फ़ उस तारीख़ के कुछ असूल हैं और तारीख़ को वाजे करने के लिए उसके ऊूल वाली वीडियो एक बिल्कुल अलग होगी यूट्यूब के ऊपर तारीख के मामलों पे इल्म जो तारीख़ का इल्म है इसके ऊपर एक ब्रैकेट के अंदर ही बता सकता हूँ क्योंकि उससे जब मैं आगे बताना शुरू करूँगा तो लोग दीवाना समझते लगते हैं उनकी क्योंकि समझ में नहीं आती है बात तो उस तरफ मैं कभी नहीं जाऊँगा मगर तारीख़ इलम्ल तारीख़ या तारीख़ के इल्म के ऊपर जो मैं आगे आने वाली वीडियोस में एक वीडियो इन बनाऊंगा वो ज़रूर देखिएगा बहुत डिटेल में नहीं होगी मगर इल्म जो तारीख़ का है और अल्लाह से कैसे जोड़ती है ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाएंगे जिसको हमारे दिमाग दिल से निकाल के फेंक दिया गया है फॉर टोल्ड स्टोरी का यानि फ्यूचर में होने वाले वाक़ के बारे में ये उसका पहला पार्ट है इसका एक पार्ट और है इसके बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, और उसके बाद इन तारीख के इल्म के ऊपर वीडियो होगी अपना अपने घर वालों का ख्याल कीजिएगा आज मैंने कहा भी नहीं कि आप सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए आपकी मर्ज़ी ध्यान रखिएगा अपने घर वालों का भी और ग़ौर फिक्र करने वालों को ये बातें ये वीडियो ज़रूर पहुँचाया करें सलामैकम वरहत Bom baracato.